Audio Jungle. Audio Jungle. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शेफ तनवीर हुसैन और आप देख रहे हैं बाबा हाज़मी फूड्स। आज मैं आपके लिए एक नहायत मुफीद और एक बहुत ज़बरदस्त टोटका लेके आया हूं। जो आजकल सर्दी का मौसम है, बच्चे बीमार हो रहे हैं, खांसी नज़ला ज़ुकाम बहुत ज़्यादा और नाक से पानी बहना, ये सब मसलों के हल मैं लेके आया हूँ इंशाल्लाह ताला। आज मैं बनाऊंगा खांसी के लिए दवाई, आपको बनाना सिखाऊंगा और बहुत आसान 2-3 चीज़ें होंगी इंशाल्लाह ताला। उसके साथ एक बड़ा नायाब नुस्खा तैयार हो जाएगा। तो इंशाल्लाह ताला मज़ा आएगा मेरी इस वीडियो का आपको। और ये घर घर में बनाने वाली है, जब भी सर्दियाँ आ जाए इसको आप बना के स्टोर कर ले किसी चीज़ में, थोड़ी सी बोतल में, तो इंशाल्लाह ताला ज़बरदस्त ये नुस्खा होगा। छोटे बच्चों के लिए खासतौर पे, बड़े छोटे सब के लिए यकसा मुफीद है। तो चलिए हम शुरू करते हैं, इंशाल्लाह ताला मज़ा आएगा। व्यूअर्स, तो चलिए हम शुरू कर रहे हैं। इसके लिए हम 1 टेबल स्पून मैंने ब्लैक पेपर लिए साबुत, ठीक है। तो दूसरा जो मैं दूसरी इसमें चीज़ डालना हूँ, उससे डालने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। उसको दबाने से मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो आपको आसानी से मिलेगी। तो चलिए अब मैं दूसरी चीज़ आपको बता रहा हूँ। व्यूअर्स, ये देखें, मैं लौंग इसमें डाल रहा हूँ, क्लोव्स 1/4 टेबल स्पून इसमें मैं डाल रहा हूँ, ठीक है। 1/4 हिस्सा इसमें मैं डाल रहा हूँ जी। व्यूअर्स, इसमें हम डालेंगे दालचीनी, तकरीबन आधे इंच का टुकड़ा डालेंगे। मैंने खोल दिया, आधे इंच का टुकड़ा इसमें डाल देंगे। अब इनको तीनों चीज़ों को मैं अच्छी तरह से ग्राइंड करके फिर मैं आपको अगला प्रोसेस बताता हूँ। इंशाल्लाह ताला ज़बरदस्त ये नुस्खा तैयार होगा और ज़बरदस्त ये फौरी आराम आने वाला नुस्खा है इंशाल्लाह। व्यूअर्स, ये देखें, मैंने इसको बारीक कर लिया है, इसका पाउडर बन गया है। इसको हम एक साइड पे कर लेंगे। इसके बाद मैंने 2 इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है, ठीक है। इसको गार्लिक को हम कद्दूकस करेंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसको हम अच्छी तरह से मैंने कद्दूकस करके ना फिर मैं आपको दिखाता हूँ। व्यूअर्स, ये देखें, मैंने कद्दूकस कर लिया अदरक को। अब इसमें से हम इस जो ना अच्छी तरह से इसका जो ना जूस निकालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें, हमें बहुत सारा ये तो बहुत ज़्यादा निकला है। व्यूअर्स, देखें, मैंने एक खाली कटोरी ले ली है। इसमें मैं अभी डालूंगा शहद डालूंगा इसमें, और आपने छोटी मक्खी का शहद लेना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोशिश करें आपको असली शहद मिले। ये मैंने 1 चम्मच, ये मैं इसमें 4 टेबल स्पून डालूंगा। ये देखें, असली शहद की निशानियाँ इस तरह धार बांध के जो है ना वो आएगा एक ही धार में। बिस्मिल्लाहिर्रहमान। व्यूअर्स, ये देख लें, मैंने इसमें 4 टेबल स्पून जो है ना इसमें मैंने शहद डाल दिया है। अभी इसमें मैंने जो हमने बारीक की हुई जो बनाया पाउडर, काली मिर्च और दालचीनी इसमें और लौंग डाले हैं। इसका मैं 1 टीस्पून जो है ना इसमें मैं ये मिक्स कर लूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमान। ये मैंने डाल दिया। और अभी इसमें 1 टीस्पून मैं अदरक का पानी डालूंगा, जूस डालूंगा जो हमने निकाला है। बिस्मिल्लाह। और इसको मैं अच्छी तरह से मिक्स करूंगा। इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखें, बहुत ज़बरदस्त ये हमारी जो है ना मरम कह ले, सॉरी, उसकी तरह जो है ना लिक्विड की तरह तैयार हो चुका है। और ये हमारी बड़ी ज़बरदस्त दवाई तैयार हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें, मैंने इसको बड़े अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसी तरह आपने इसको तैयार करना। और आप रोज़ाना सोने से पहले 1 टीस्पून आप दें बच्चों को, और इंशाल्लाह ताला उनको बड़ी जल्दी आराम आएगा। 2 दिन में ज़्यादा से ज़्यादा, अगर ज़्यादा खांसी है तो 3 दिन लगेंगे, इससे ज़्यादा नहीं। तो उनको शफा अल्लाह पाक देगा, शफा मिन जानिब अल्लाह। और दूसरा यह जो बड़े हैं उनके लिए 1 टेबल स्पून है, वो सोने से पहले इसको इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह ताला जो है ना बहुत जल्द आराम आएगा। तो उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। इसी तरह से आप जो है ना ये तैयार करें, ओरिजिनल शहद लें छोटी मक्खी का, तो इंशाल्लाह ताला बड़ा ज़बरदस्त जो है ना। शहद तो वैसे भी शिफा है,
शफा अल्लाह पाक ने रखी है शहद में। तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अच्छे अच्छे कमेंट्स करें। आप कमेंट्स आपके मेरे लिए मोहब्बत होते हैं। और अपने दोस्तों में, फैमिली मेम्बर्स में मेरी वीडियो शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मैं इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।